आज हम बनाएंगे सोयाबीन करी। और अगर आपको मेरा ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सोयाबीन करी बनाने के लिए मैंने लिया है 4 बड़े साइज़ के प्याज कटे हुए, 7 से 8 लहसुन, 2 इंच अदरक कटा हुआ। इसे हम दरदरा कर लेंगे। और मैंने लिया है 3 हरी मिर्च। मसालों में हम लेंगे धनिया पाउडर, गोल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर, और हल्दी। इन सबको हम एक घोल बना लेंगे थोड़ा पानी डाल के, और इसे 5 से 10 मिनट तक सोक होने देंगे। इससे मसालों का टेस्ट और अच्छा आता है। अब हम एक पैन में सोयाबीन को एक उबाल आने तक उबाल लेंगे। ये देखिए सोयाबीन कुछ इस तरह हो जाएगा। और मैंने 5 आलू उबाल लिया है। अब हम आलू को काट लेंगे। आपको जितना छोटा चाहिए आप उतना काट सकते हैं। मैं यहाँ 4 टुकड़े कर रही हूँ। अब एक कढ़ाई में तेल गरम कर लेंगे और उसमें सोयाबीन डाल के सोयाबीन को थोड़ा फ्राई कर लेंगे। जब सोयाबीन थोड़ा रेडिश हो जाए तो उसे हम निकाल लेंगे। ये देखिए सोयाबीन रेडिश हो चुका है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे और हम फिर से पैन में तेल गरम करेंगे। और अब इसमें हरी मिर्च डाल देंगे, प्याज डाल देंगे और प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। ये देखिए प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो अब मैंने इसमें अदरक और लहसुन भी डाल दिया जिसको मैंने दरदरा कर लिया है। और इसे भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे प्याज के साथ। ये देखिए सब अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो अब हम इसमें नमक डालेंगे स्वाद अनुसार और उसे मिक्स कर लेंगे। फिर आलू डाल देंगे। आलू को भी थोड़ा गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। इसे हम अच्छे से प्याज के साथ मिक्स कर देंगे। ये देखिए हो गया। अब हम इसमें अपना मसाला डाल देंगे जिसे हमने सोक करके रखा था और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और मसाला को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये देखिए मसाला अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो अब हम इसमें अपना सोयाबीन डाल देंगे और सोयाबीन डाल के हम इसे अच्छे से फिर से मिक्स कर देंगे सोयाबीन के साथ ताकि मसाले का फ्लेवर सोयाबीन में चला जाए। और इसे हम 5 मिनट तक पका लेंगे। देखिए ये कितना अच्छा से पक चुका है।
तो अब हम इसमें पानी डाल देंगे। आपको जितना ग्रेवी चाहिए आप उस हिसाब से पानी डाल सकते हैं। मेरे को यहाँ पे थोड़ा थिक चाहिए ग्रेवी, तो मैंने यहाँ पे कम पानी डाला है। थोड़ा और पानी डाल देती हूँ। ये देखिए, अब इसका जो ग्रेवी है वो बहुत थिक आएगा और इसे अब ढक के 10 मिनट तक पका लेंगे। ये देखिए कितना अच्छा पक चुका है। अब इसमें हम गरम मसाला डाल देंगे और ये सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो हम इसे निकाल लेंगे। अगर आपको मेरा रेसिपी पसंद आया हो तो प्लीज़